जी तो अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह ताला की अमान में होंगे। आज तो जुमा, तो हम जुमे के लिए रेडी होकर जुमा पढ़ने जा रहे थे। आपको पता है हमारी आदत, जल्दी गुस्ल करते हैं, जल्दी तैयार होते हैं और जल्दी मस्जिद में जुमे वाले दिन जाते हैं क्योंकि हमें सुकून मिलता है। बाकी यार फिर हमने इमाम साहब को खुतबा सुना और कुछ हमने इस्लामिक हिस्ट्रीज को फिर से अपने माइंड में रिफ्रेश किया और हमने अपना ईमान फिर से ताज़ा किया। बाकी यार जुमे का दिन सबसे अफजल तरीन दिन होता है। इस दिन जितना हो सके कसरत से दुरूद पाक पढ़ना चाहिए। इस दिन खास हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद अपने कानों से सुना कि यार जुमे के साथ बहुत रहमत उतरी है, हमारे मौसम भी काफी अच्छा हो रहा था, फुल बारिश वाला, फुल हवा वाला। फिर हमने इन सब को छोड़ा और मैं अगले दिन अपनी सिस्टर को लेने गया। आज चौथा दिन है जो बारिश हो रही है, लेकिन शुक्र अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि यार ये अल्लाह ताला की रहमत है, नेमत है, अल्लाह ताला जो अपने बंदों पर नवा बरसाते। बाकी यार मैं अपने कंस्ट्रक्शन वाले घर पर गया, खुद ही जाकर देखा हूँ कि क्या हाल है इस घर के। साथ कुछ छुट्टियां चल रही थी तो मेरे कजिन भी आए हुए हैं हमारे पास, लेकिन वो साहब वीडियो में आने से शर्माते हैं, पता नहीं इन सबको शर्म क्यों आती है। हमारी तो अल्लाह खासी उतर गई है ना अच्छी। बाकी यार जो भी मेरी वीडियो को देख रहे हैं, लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि ये मेहनत और मुशक्कत सिर्फ आपके लिए ही करता हूँ। बाकी यार नमाज असर का टाइम हो गया था, जल्दी से जा नमाज को अदा किया मैंने और कंटिन्यूसली मौसम आप देख ही सकते हैं अभी तक भी अच्छा। नमाज पढ़ के आगे मैं सो गया था, बट जब मैंने उठा हालात कुछ इस तरह के थे, बारिश हो रही थी, चीज गीली हो गई थी, मैं कमरे में लेटा हुआ था, मेरी मम्मा ने मुझको उठाया कि बेटा उठ जाओ बारिश हो रही है। बाकी यार जब बारिश हो मेरे से रहा नहीं जाता, मैं गली में गया देखने के नजारा कैसे देख ही सकते हैं, आंखों में मेरी अभी भी नींद है, बट इस अच्छे सीन का मजा लेने के लिए मैं अपनी नींद को भी छोड़ सकता हूँ। गली में तो कोई नहीं था, लेकिन जब हम गए कीचड़ ही कीचड़, लेफ्ट भी कीचड़, राइट भी कीचड़, क्या कर सकते हैं। बाकी यार जो मेरी वीडियोस को देख रहे हैं, आप बताएं आपकी किस इलाके से हैं और आपके बारिश हो रही है कि नहीं हो रही है। मैं आगे अपने सबसे ऊपर वाले फ्लोर के ऊपर हमारे गांव का नजारा देख ही सकते हैं आप लोग, कितना प्यारा है माशाल्लाह। एक तो वैसे प्यारा है, ऊपर से बारिश हो गई है और नजारा आए हाय हाय, बारिश भी साथ हो ही रही है, मजा आ गया भाई। रेनबो भी बना हुआ था, आप लोग सामने देख ही सकते हैं मस्जिद के पास। यार ऐसी क्या ऐसी दोनों आदि बहुत ही बहा ये कैसी कीवी दे, बट यार काम कर करके हालत सारी बिगड़ी पड़ी है, क्या कर सकते भाई साहब। ये सीन बार बार देखने को नहीं मिलते, इसीलिए मैंने इस वीडियो को रिकॉर्ड कर लिया। मेरे दिल को जो सुकून मिल रहा था कसम से ऐसा सुकून कहीं भी नहीं। बाकी कसम अल्लाह की रहमत बहुत वसी है, अगर आप चाहो तो उसमें आ भी सकते हो, अगर चाहो फील या ऐसे ही छोड़ दो, वो आप पर। बाकी यार आज का व्लॉग इतना ही, उम्मीद करता हूँ आप सब लोगों को मेरा व्लॉग अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना मत भूलना, अपनी दुआओं में याद रखना, अपना ख्याल रखना। मिलते हैं अगली अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।